चारिआडे अजब स्थिति ज्वर काश हेले जमा छाड़ुनी पारासीटामोल काम देउनी नयंत होउछंती रोगी समस्तक मनरे भय रहुछि हेले विशेषज्ञ कहिछंती एहा भाइराल रोग तेणु व्यस्त हुंतु नाही। ज्वर काश हेले घरे चिकित्सा हो जाउथुला हेले एबे टिके अजब स्थिति दीर्घ दिन रहुछि ज्वर और काश एपरिक ज्वर छाड़ीगले भी काश कमुनी पारासीटामोल भी काम करूनी प्राय 3 सप्ताह है राज्य में एभली स्थिति टेस्ट कोविड नेगेटिव रिपोर्ट आसुवा बेले ज्वर कारण जना पड़ना मुंड बिंधा हेबा सह ज्वर एवं काश 2 ରୁ 3 सप्ताह धरी लगी रहुछि। ढेंकानाल रे गाँठू सहर सबुठी भाइराल ज्वर थंडा सांग को काश टेंशन घरे घरे अधिकांश लोकों पाखरे यह सब लक्षण देखा देउछि तेणु चिकित्सा पाई प्रतिदिन मेडिकल रे लागुछि शह शह थंडा ज्वर रे पीड़ित रोगी संख्या साधारण औषध खाइले रोग कमु नाही डाक्तरों परामर्श रे हायर एंटीबायोटिक एवं अन्य औषध खाइबा परे दीर्घ सप्ताह किंबा 2 सप्ताह परे धीरे धीरे व्यक्ति सुस्थ होउथबा कहचंती। सेपटे गत 15 दिन हेब नयगढ़ जिला हस्पिटाल रे प्रतिदिन ज्वर एवं काश रोगी संख्या 500 रु अधिक रहुछि। अनेक मेडिकल रे चिकित्सित होउछंती डाक्तरों कहवा कथा यह भाइराल कारण होउछि रक्त एवं कफ परीक्षा करी मेडिसिन खाइले ज्वर भल होइजिबो किंतु काश भल हेबा पई 15 दिन लागिबो। साधारण मेडिसिन खाइले भल होने किना मेडिसिन रे भी बहुत समय लागुछि गार्गलिंग करिया पड़ुछि कि ता द्वारा भी किछु उपशम आसु नै मोटामोटी भाव एथर कि जना पड़ने कोविड पर विभिन्न लोक विभिन्न प्रकार धारणा आसुछि जे काश खू खू काश होछि किंतु काश हाँ काशटा बहुत समय रहुछि खुखिया काश सकाळे और संध्यारे बेसी काश होछि खास ज्वर आंठू बिंधा छाड़ी जाउ ज्वरटा छाड़ी जाउछि खास तो छाती पीड़ा हो जाउछि छाती खास खास छाती पीड़ा हो जाउछि जे सेति किछि भयभीत हबार कारण नै आ जहाँ नॉर्मल जमती वायरल फीवर पे हम चिकित्सा करछु से चिकित्सा रे एगुड़ा सब धीरे धीरे भल हो जिते वायरल फीवर आसुची आम कोविड टेस्ट करूँ प्राय सब नेगेटिव आसुटा कोविड न पारे यहाँ गोटे वायरल इन्फेक्शन तेणु ए भयभीत हबार किसी कारण नहीं। सेपटे वरिष्ठ चिकित्सक कहते यह भाइराल रोग तेणु व्यस्त हूँ ना कारण किछि दिन भितर यह आपा आपे भल होइजिबो यह साधारणतः शीत दिन होइथाय तबे एथिरे अन्य किछि बैक्टेरिया एवं भाइरस थिबारु केतेकଙ୍କ क्षेत्र में मारात्मक होउछि उच्च रक्तचाप डायबिटीज एवं हृदरोगीଙ୍କ ପାଇଁ यह मारात्मक होई पारे केतेक क्षेत्र में छोट पिलांको ପାଇଁ ମଧ୍ୟ घातक साब्यस्त होई पारे पारासीटामोल एक सामयिक जंत्रणा उपशमकारी तेणु मोटामोटी एहाकु नै भयभीत होंतु नै बोली कहिसंती डाक्टर नीरज मिश्र। रेस्पिरेटरी सिंसिटाइल वायरस छोटे पिलांक सीरीयस करे पारे एवं एल्डरली मोर देन 60 इयर्स का सीवियर डिजीज करे पारे तार सपोर्टिव ट्रीटमेंट किसी स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं तेणु से गुड़ा ध्यान रखा पड़ो सब कथा जदि आप पेसेंट अच्छा ज्वर थंडा काश जहाँ भी अच्छी जदि कौन सी उपाय आपन धई छई लगे किंबा जदि सीवियर बाउट्स कफ बेलू लोक के जनक बेहोश हो जाती कि पर्टिकुलाली जदि धई छई टिके भी लगे सांगे सांगे डाक्तर परामर्श नेबा कथा। पारासीटामोल एक्चुअली टेम्पररी ज्वर कमे पारे पारासीटामोल काम करे ना आपने स्पंजिंग करें पारासीटामोल सब सेफेस्ट ड्रग ना आप स्पंजिंग करें पोछापोछी करदे मुंड धोई दे पारे से गुड़ा करदे पारे ज्वर कमेवाई किंतु कौन से एंटीबायोटिक गुड़ा अଯଥା नियंत्रण बिना डाक्तर परामर्श। कोविड पर थंडा काश को नहीं लोकों भय रहुछि तेबे डाक्तरों परामर्श अनुसार औषध खाइबाकू कुहा जाइछि। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज 18 इंडिया।